आज हम आपको बताने जा रहे हैं एक और इस दिव्य औषधि के संदर्भ में। यह जो पौधा है आप देख पा रहे हैं, इसको हम तुमरू बोलते हैं। तुमरू, इसको नेपाली धनिया भी कहा जाता है और इस देश के अंदर प्राचीन काल से ही इसका प्रयोग होता आ रहा है। सामान्यतया जो सुदूर ग्रामीण जो क्षेत्र के लोग हैं, इस पौधे का बहुत तरह के खाद्य पदार्थ के रूप में प्रयुक्त करते रहे हैं। जिनको दमा की शिकायत है, थोड़े से तुमरू के बीज को यदि उबाल करके काढ़ा बना करके 2-3 पत्तियां तुलसी के डाल करके यदि आप इसको पीते हैं तो आप पाएंगे इससे आपको कफ रोगों में पूरा लाभ होगा। और जिनको दमा की शिकायत है, दमा में भी इससे पूरा लाभ होगा। एक औषधि विविध प्रयोग, जिनको दमा है, कफ की शिकायत है, बलगम की शिकायत है, इनके बीजों का काढ़ा बना करके पिएं।